हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्नो स्वप्निल में। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि हमारे वीडियो के लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहे। तो आज हम लोग करने वाले अनबॉक्सिंग माइक की। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमने ये दो माइक मंगवाए हैं अमेजोन से। इसका प्राइस आप देख सकते हैं 212 रुपये है और ये 198 रुपीज़ का है। तो चलिए आपको खोल के दिखाते हैं। पहले इस ए वाले को खोलते हैं। पैकिंग में देख सकते हैं आप, ठीक ठाक ही आई है। तो चलिए इसको भी कट करते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या है। जैसे कि देख सकते हैं एक पॉलीथीन में माइक आए हुए हैं, इसको निकाल दें। ये करीबन 5 फीट तक है, जैसे कि देख सकते हैं। और क्वालिटी भी इसका ठीक ठाक लग रहा है। ये माइक है इसका और इसके ऊपर ये स्लीव लगी हुई है नॉइस कैंसलेशन के लिए। तो चलिए अभी दूसरे वाले को अनबॉक्स करते हैं। इसको साइड में रख देते हैं। ये भी अमेजोन से आया हुआ है। इसका पैकिंग पूरा प्लास्टिक में और एकदम ठीक ठाक है। चलो इसको भी अनबॉक्स करते हैं। ये करीबन 198 रुपीज़ का है, तो 200 का। तो इसको भी अभी अनबॉक्स करते हैं। तो कुछ इसमें रैप हो क्या है बबल से, ताकि डैमेज ना हो। और मुझे लगता है सेम ही है दोनों भी। देख सकते हैं कोई डिफरेंस नहीं लग रहा है, ये सेम ही है। अब हम उसका लेंथ भी चेक करेंगे। मुझे तो नहीं लग रहा है अभी। नहीं, एक का वायर थोड़ा लॉन्ग है और एक थोड़ा शॉर्ट है। तो 198 का वायर है, ज़रा शॉर्ट आया और 220 वाले का वायर थोड़ा लॉन्ग है। तो चलिए आपको इसका टेस्टिंग करके दिखाते हैं। अभी जो आवाज़ सुन रहे हैं तो हमने माइक को फ़ोन से कनेक्ट किया हुआ है और आप डिफरेंस देख सकते हैं। जो पहले वॉइस का था और अभी तो काफ़ी डिफरेंस आ रहा है। नॉर्मली आपने हमारा पहला वीडियो तो देखा ही होगा, उसमें ऑडियो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आई थी। तो हमें बाद में फिर से ऑडियो रिकॉर्डिंग करके फिर उसमें एडिट करना पड़ा। तो इसलिए हमने सोचा कि चलो एक माइक ही मंगवाते हैं। तो अभी ये हमने दो माइक मंगवाए हैं, तो अलग अलग रीज़न से दो माइक मंगवाए हैं। तो देखते हैं किसके ऑडियो क्वालिटी ठीक है। कि वीडियो में ऑडियो क्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप ऑडियो ठीक से नहीं निकालेंगे तो वीडियो नहीं बन पाता है वो इतने अच्छी तरह से। तो इसलिए हमने और आगे से हम यही माइक यूज़ करके वीडियो डालेंगे। आपको हमारे वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स।